ऐसा क्या हुआ हमको स्कूल जाते वक्त देखनी पड़ी ट्रेन और इतनी देर रुकना पड़ेगा, कभी सोचा नहीं था। तो नमस्कार, मैं हूँ हनु, मैं रहता हूँ रतलाम शहर में। आज सुबह उठने के बाद देखा कि मौसम तो बहुत खतरनाक हो रहा है, सुबह से पानी भी आ रहा है। लगता है इंद्रदेव आज फुल मूड में है, पानी बरसा के ही मानेंगे। फिर तैयार होने के बाद, पानी रुकने के बाद मैं चल देता हूँ अपने स्कूल की तरफ अपने दोस्त को लेकर। और आप जैसा कि देख सकते हो धूप भी निकल चुकी है। फिर मैं और मेरा दोस्त चल देते हैं स्कूल की तरफ, क्योंकि हम 12th क्लास में पास हो चुके थे। हमको बुलाया था फ़ोटो शूट के लिए ताकि बैनर लगेगा। फिर मेरे दोस्त ने खड़ी स्कूल वाले गार्ड भैया को एंट्री आप देख सकते हो। ये रहा हमारा स्कूल जब हमने 12th पास करी थी। और फ़ोटो शूट होने के बाद स्कूल में काम चल रहा था। हम आ जाते हैं घर। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए ब्लॉग में। जब तक के लिए सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब कर